और चलिए एक बार फिर से हम आपको लिए चलते हैं जीएसटी दिवस के कार्यक्रम में। दिल्ली के अंबेडकर भवन में सरकार ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया है, जहां इस वक्त वित्त सचिव हसमुख अडिया लोगों को संबोधित कर रहे हैं। इन सेइंग दैट यस वी हैव टू डू इट विद इन अ ईयर, एज सून एज दे केम दे वांटेड, दे गेव अस अ मैंडेट, क्लियर मैंडेट दैट वी वांटेड टू बी ब्रॉट। सो पॉलिटिकल विल इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी इनिशिएटिव, सो वी मस्ट एक्नॉलेज दैट टुडे व्हेन वी आर सेलिब्रेटिंग द फर्स्ट ईयर ऑफ जीएसटी। Second, we must acknowledge the role played by the GST Council, India's first federal executive decision-making body. And it was led by Honorable Finance Minister, Mr. Arun Jaitley. The way he steered the discussions there and the way the states also cooperated, it was really fantastic for, it was a fantastic experience for all of us to see the quality of discussion, how the states are defending their interest, irrespective of the party line. And their willingness to sit through 27 meetings of the GST Council, and some of them spanning over 2 days or 3 days, and number of hours of discussions, hundreds of decisions were taken in the GST Council meeting. Now this is no less an achievement. It's a wonderful work put in by state and central government finance ministers. So I would like to acknowledge the role played by them on this occasion. The next, of course, is we must thank all the state governments for passing the GST bill in time. It was a record time within which 31 states passed their bills within a short period of 1.5 months, I remember. After the central government passed all the GST bills, the states also passed it in time. So we must acknowledge the role of state government. We must also acknowledge the role of the trade and industry, people who are present here, in making GST a success. Just as we had a lot of apprehensions, they also had a lot of apprehensions, how their business would be affected, whether the input tax credit will be available in time or not, whether the refunds will come on time or not, all these apprehensions were there. But we must say that trade and industry stood by us, even the small-scale industry, and they have really played a major role in making GST a success. Wherever there was an information gap, they came forward to tell us so, and we tried to remove that information gap. So that's something we must acknowledge on this occasion. Finally, and not the least, I must acknowledge the role played by all my dear colleagues who are sitting here. Some of them are sitting here. Din raat ek karke unhone kamal kar diya. Jitna, main uska saakshi hoon ki jitna kaam hamare CBIC ke officers aur state government ke officers ne raat din milke kiya hai. You can't imagine कि अगर 27 मीटिंग जीएसटी काउंसिल की होनी है तो उसके पीछे एजेंडा बनाने में कितने दिन लगे होंगे हमको, और कुछ कुछ तो स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर्स यहां महीने में 15-15 दिन तक पड़े रहते थे, क्योंकि उनको काम करना था रात भर बैठ के, और इतनी ज्यादा आइटम के ऊपर सोचना, नियम बनाना, कानून बनाना, नोटिफिकेशन बनाना, रेट स्ट्रक्चर बनाना, रेवेन्यू की चिंता करना, इट वॉज नॉट ए जॉक, एंड इन फैक्ट दे हैव डन ए वंडरफुल वर्क। एंड दिस इज अनदर एग्जाम्पल कि व्हेन देयर इज अ क्लियर डायरेक्शन कमिंग फ्रॉम द पॉलिटिकल लीडरशिप, इवन द ऑफिशियल्स कैन कंट्रीब्यूट अ लॉट। सो आई एम थैंकफुल टू ऑल दोज कलीग्स ऑफ माइन हु हैव मेड जीएसटी अ सक्सेस ऑन दिस डे। एंड फाइनली ऑफ कोर्स लॉट ऑफ पीपल मेंशन अबाउट द फिगर ऑफ 1 लाख करोड़, सिर्फ एक महीने में आया है, अभी जो अप्रैल में आया वो 1,03,00,000 तक पहुंच गया, लेकिन लोगों ने शायद ये सोचना शुरू कर दिया कि अब 1 लाख तो नॉर्म बन गया है। बट लेट मी टेल यू कि इट्स नॉट द नॉर्म स्टिल। द एवरेज कलेक्शन ऑफ 9 मंथ्स ऑफ 17-18 विच एंडेड इन मार्च वॉज 89,885 पर मंथ। इन द मंथ ऑफ अप्रैल, ऑफकोर्स ऑल ऑफ यू नो द फिगर दैट यू कोटेड, 1,03,000 करोड़ इज वॉट वी गॉट, बट दैट वॉज अ मार्च इफेक्ट। In May, we got 94,016 crore in May, 1 month's collection. And June figure, which ended yesterday, I'm willing to disclose it now because we have the figure with us. The June figure of collection is 95,610. So there is an increase of about 1,600 crore between May and June. And we hope, and we do hope, that we want to bring it to the level of 1 lakh crore with the cooperation of trade and industry. And as some chamber president has mentioned, that
let us not start accepting bogus bills, and once we have a shakti in this, it will happen. Thank you very much. मैं माननीय वित्त राज्य मंत्री श्री शिव प्रताप शुक्ल जी को सभा का संबोधित करने के लिए आमंत्रित करना चाहूंगी। आज जीएसटी के एक वर्ष पूरे हुए, उस अवसर पर मैं याद करना चाहूंगा अप्रतिम मंत्री श्री अरुण जेटली जी को, श्री पीयूष गोयल जी, श्री हसमुख अढ़िया जी और रमेश जी को आज चेयरमैन के नाते और पहली सदारत करने के लिए भी मैं ये कह सकता हूं, उनको बधाई भी देता हूं। महेंद्र सिंह जी, मैंने दो दिन पहले दो लोगों को बधाई देने का काम किया, रमेश जी को कि आज की सिटिंग के लिए और बंजर सरना जी को एक नई जिंदगी शुरू करने के लिए। कभी कभी कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जो इतिहास बन जाते हैं, और मुझे ध्यान है कि 30 जून 2017 को रात में मध्यरात्रि में, जब मध्यरात्रि की बात आती है तो दो ऐसी घटनाएं आती हैं जिसमें मध्यरात्रि में भी सांसद बैठ करके कुछ निर्णय लेते हैं, और वह दो ही दृष्टांत आए, दो ही घटनाएं आई। स्वतंत्रता के बाद वह प्रथम क्षण था जब हम इस देश को आजादी का उल्लास मना रहे थे, उसी सेंट्रल हॉल में तब घोषणा हो रही थी देश की आजादी की, और दूसरी घटना वह आई कि 17 कानूनों के बंधन को तोड़ करके एक कानून बनाने के जीएसटी के इस दृष्टांत पर भी उसी मध्यरात्रि को उस दिन घोषणा हो रही थी। महामहिम राष्ट्रपति जी, माननीय प्रधानमंत्री जी घोषणा कर रहे थे और लोग उल्लसित भाव से देख रहे थे। तो कभी इतिहास बन जाता है, जीएसटी का निर्णय भी एक इतिहास बन गया। अनेक परिवर्तन आए, मैं जब सामने देखता हूं तो कई चीजें हसमुख अढ़िया साहब कह रहे थे लेकिन मुझे लगता है कि शायद एक चीज भूल गए। जिस समय जीएसटी काउंसिल्स की मीटिंग हुआ करती थी उस समय चीफ एडवाइजर अरविंद जी का वह घूमती हुई कुर्सी कभी भूलती नहीं है मुझे, सबको डायरेक्ट किया करते थे। आज का क्षण अनुभव बांटने और कहने का ही है। मैं थोड़े बाद में आया, कई मीटिंगों के बाद आया, बाद में प्रधानमंत्री जी ने इस विभाग में मुझे भेजा, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि इतने समय में जो मैंने देखा, तो मुझे ध्यान है कि एक पिक्चर आई हुई थी जिस पिक्चर का कि ये गीत थी कि अंबर में वो बैठा बैठा देख रहा है अपनी रचना। आज मैं ये कह सकता हूं कि कहीं किसी जगह बैठ करके श्री अरुण जेटली जी भी अपनी रचना को देख रहे हो। जिस तरह से उन्होंने संयम की पराकाष्ठा की,
परिश्रम की पराकाष्ठा की। और जिस मैं तो पहली मीटिंग में जब गया तो उन्होंने कहा बस बैठ के सुनते रहो, धीरे धीरे सब जान जाओगे। लेकिन जो रचना इन लोगों ने, जो बैठे हुए हैं इन लोगों ने उनके साथ मिलकर के किया, आज उसकी सराहना संपूर्ण भारत में वह लोग भी कर रहे हैं जो कभी भी टैक्स को जानते ही नहीं थे। छोटे से छोटे व्यापारी जो कभी बिल भी नहीं काटे थे, उनको भी लगा कि नहीं, मुझे भी देश के साथ जुड़ना चाहिए, मुझे भी टैक्स भरना चाहिए। यही सबसे बड़ी बात है, टैक्स भरना चाहिए। लोगों ने इसको स्वीकृति दिया। आज जीएसटी की सबसे बड़ी खूबसूरती यही है कि लोग देश के साथ जुड़ रहे हैं, एक देश एक टैक्स। तो जो 17 अब हम देखें तो कहां, जब एक आध जगह चर्चा हुई 28% पर, तो हम ये सोचते थे कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष करों के जो जंजाल थे उसमें तो मुझे लगता है कि 32% ऑफ द टैक्स लोगों को देना पड़ता था, और यहां तो केवल शायद 50 वस्तु है, लेकिन मुझे लगता है शायद 49 ही वस्तु है। 49 वस्तुओं पर ही केवल 28% का टैक्स है। धीरे धीरे हम उसको कम करते रहे, शायद 10 नवंबर 17 को जो 180 वस्तुओं पर 28% का टैक्स था, उसको धीरे से खत्म करके हमने ला करके 49 पर रखा है। आमतौर पर जो जीवन उपयोगी वस्तुओं से लेकर के अन्य वस्तुओं पर 141 ऐसी वस्तुएं हैं जिस पर किसी प्रकार का टैक्स जीएसटी ने लगाया ही नहीं। आज हम सराहना करते हैं जीएसटीएन का भी, जिनके माध्यम से आज पूरी तौर पर लोग इस टैक्स को समझे हैं। टैक्स को समझना उतना आवश्यक नहीं है जितना इस टैक्स के माध्यम से देश के कानून को समझना है। यह सबसे बड़ी खूबसूरती जीएसटी की जो आई कि इसने जो स्थापित किया उसने देश के कानून को समझाने का काम किया, और देश के लोगों ने इस देश के कानून पर अपनी मुहर लगाई, स्वीकारोक्ति की। यह सबसे बड़ी बात रही है, और शायद उस दिन आप लोगों में से अधिकांश लोग बैठे रहे होंगे जिन्होंने प्रधानमंत्री जी के वह शब्द सुने होंगे, जिन्होंने उस दिन परिभाषा गुड्स एंड सर्विस टैक्स की एक सिंपल टैक्स के रूप में किया था, सरल कानून के रूप में किया था, वह उस दिन था। लेकिन आज सचमुच लोगों में यह सरल कानून बन चुका है कि सबकी स्वीकारोक्ति हो गई है, और छोटा से छोटा व्यापारी भी यह अब कहने में ही चकता नहीं है इस दृष्टि से कि अब जीएसटी हमको पूरी तौर पर समझ में आ गई है, अब हम जीएसटी से पूरी तौर पर जुड़ गए हैं। उससे भी अगर पूछे तो वो भी कहता है कि हाँ कभी कभी तो गड़बड़ी हो जाती थी, लेकिन कब अब एहसास होता है कि नहीं, हमें भी देश के कानून और देश के टैक्स के साथ जुड़ना चाहिए, अब खुल करके कहता है। और इसकी सबसे सरलता की खूबसूरती क्या है कि किस प्रकार से टैक्स घटे हैं, कि अभी जितने भी यहां डायस पर आकर के ट्रेडर्स के या बिजनेस सर्किल से जुड़े हुए लीडर्स यहां आकर के अपनी बातों को कहे हैं, अगर उनकी बातों को कहा जाए तो उन्होंने भी इस बात को कहा कि जीएसटी के अंतर्गत पेट्रोलियम प्रोडक्ट लीकर्स इसको लाना चाहिए, इट मींस
यही सबसे बड़ी बात है, यही सबसे बड़ी खूबसूरती है कि लोगों ने स्वीकार कर लिया कि जीएसटी के नाते कर घटा है, तो अगर टैक्स पेट्रोल भी आ जाएगा, डीजल भी आ जाएगा, गैस भी आ जाएगा, लीकर भी आ जाएगा, तो अपने आप जो लोगों को लग रहा है बहुत टैक्स है तो वो घट जाएगा, उसका भी टैक्स घट जाएगा, उसका भी रेट घट जाएगा। ये कितनी बड़ी खूबसूरती है जीएसटी की कि जीएसटी में आने से यह घटा तो ये भी आ जाएगा, तो घट जाएगा, टैक्स ठीक हो जाएगा। आज मैं आप सभी लोगों को इस बात के लिए धन्यवाद दूंगा। मैं आज के दिन तो निश्चित रूप से इस ट्रेड से जुड़े हुए किसी के प्रति कोई अन्य शब्द नहीं कह सकता हूं। मैं इतना ही कह सकता हूं कि सभी लोगों ने मन से जीएसटी को स्वीकारा, सभी लोगों ने मन से इस टैक्स को बनाने वाले लोगों के परिश्रम को स्वीकारा, और सभी लोगों ने कभी भूल से घर में बैठ करके भी जो नई चर्चा करते रहे वह इस टैक्स के माध्यम से इस देश की एकात्मता को स्वीकारा है। यही सबसे बड़ी खूबसूरती रही है जो आपके माध्यम से मैं देशवासियों से भी शेयर करना चाहता हूं। आपको धन्यवाद, उनको भी धन्यवाद जिन्होंने जीएसटी को अपनाया, और उनको बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने जीएसटी को बनाने में अपना एक एक दिन, एक एक रात, एक एक क्षण लगा दिया। धन्यवाद।